ਤਿਲਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਕਰਮ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਏ ਦਾ ਤੇਲ ਬਾਹਰੋਂ ਮੰਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਉਸ ਤੇਲ ਦੇ ਖਸੂਸੀਅਤ ਥੋੜੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤੇਲ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰੋਂ ਮੰਗਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੀਮੀਅਮ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਹਾਈ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦਾ ਆਇਲ ਹੈ। ਉਹ ਅਗਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੇ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਵੱਲ ਤੇ ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਉਹ ਵੱਡੇ ਹਾਈਪਰ ਸਟਾਰ ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟੋਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਮਕਦਾਰ ਵੀ ਮਖਦੂਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਪੂਰੀ ਆਬਾਦੀ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਆ ਸਕੇ। ਦੂਸਰਾ ਅਸੀਂ ਪਾਮ ਆਇਲ ਮੰਗਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਪਾਮ ਆਇਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਮੇਨ ਉਹਦਾ ਮਕਸਦ ਆ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਸਾਬਣ ਔਰ ਗਰੀਸ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਮੰਗਵਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਮੁਲਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਤਈ ਆਪਣਾ ਆਇਲ ਉਹ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਫਿਰ ਪਾਮ ਆਇਲ ਬਾਹਰ ਮੰਗਵਾ ਕੇ ਫਿਰ ਉਸ ਆਇਲ ਆਇਲ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਘੀ ਔਰ ਕੁਕਿੰਗ ਆਇਲ ਬਣਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਸੇਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਉਹ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਇੰਤਹਾਈ ਥਰਡ ਗ੍ਰੇਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਇਤਫਾਕ ਹੋਇਆ ਕਿ ਦੇਗ ਪੱਕ ਰਹੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਕੋਲ ਖੜਿਆ ਸੀ, ਘੀ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਥੱਲੇ, ਫੁੱਲ ਅੱਗ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਧੁੱਪ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪਿਘਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਲਿਕਵਿਡ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਇੰਨੀ ਗਰਮੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਅੱਗ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਖਾ ਲਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਸਾਡੇ ਜਿਸਮ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋਏਗਾ? ਸਾਡੇ ਜਿਸਮ ਦਾ ਦਰਜਾ 37 ਹੈ, ਬਾਹਰ ਦਾ ਦਰਜਾ ਰਾਤ ਉਸ ਟਾਈਮ 40-45 ਦੇ ਕਰੀਬ ਸੀ ਔਰ ਥੱਲੇ ਅੱਗ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਪਿਘਲ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਗੀਤ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਕਰੀਏ। ਔਰ ਤੀਸਰਾ ਸਟੇਟਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਸ਼ਨੁਮਾ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹ ਇੱਕ ਦਫਾ ਉਹਨੂੰ ਭਲਾਈ ਕੀਤੀ ਨਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲਈਏ। ਰੂਲ ਇਹਦਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਚਾਰ ਦਫਾ ਇੱਕ ਆਇਲ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਰ ਦਫਾ ਭਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਕੌੜਿਆਂ ਵਾਲਾ ਵੀ ਬਣਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਵਾਂ ਪਾਈ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਚਲਾਈ ਜਾਏਗਾ, ਉਹ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਚੇਂਜ ਉਦੋਂ ਹੀ ਹੋਣਾ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਕੁਦਰਤੀ ਕੜਾਈ ਡੋਲ ਜਾਵੇ। ਉੱਥੇ ਕੀ ਬਾਹਰ ਵਾਲੇ ਕੀ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਚਾਰ ਦਫਾ ਤਲਾਈ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੂੰ ਅਲੱਗ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ, ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੇ ਹਲਾਲ ਹਰਾਮ ਦੀ ਵੀ ਤਮੀਜ਼ ਵਾਲਾ ਮਾਮਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਆਇਲ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਜਿਹੜਾ ਉਤਾਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਡਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਉਹ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਮੁਲਕ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂਗਾ ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ ਮੰਗਵਾਉਂਦੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕ ਹੋਰ ਵੀ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਇੰਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਰਿਫਾਈਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਰਿਫਾਈਨ ਕਰਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਪੈਕ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪੈਕ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਵੇਚਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਸਟੇਟਸ ਦੱਸਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀ ਖਾ ਕੀ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਅਸੀਂ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ ਆਇਲ ਲੈ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਰੋਟੀ ਹੈ, ਘੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੋਸ਼ਤ ਹੈ, ਦੁੱਧ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਖਰਚਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਬਜ਼ੀ ਤੇ ਖਰਚਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਫਸਲ ਕਿੱਥੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ? ਸਾਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ, ਸਾਰੇ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਵੀ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ ਲੈਣ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਖੁਰਾਕ ਆਪਣੀ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਤੇ ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ ਕਰ ਕੀ ਰਹੇ? ਮੁਜ਼ਰ ਸਿਹਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਾ ਕੇ ਸਾਡੀ ਸਿਹਤ ਦਾ ਵੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੈ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੀ ਸੁਰਤਾਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਤਿਲ ਦੇ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਉਹ ਕਰ ਲਵਾਂ। ਤਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 50% ਬਿਹਤਰੀਨ ਕਿਸਮ ਦਾ ਆਇਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, 22% ਇਹਦੇ ਚ ਪ੍ਰੋਟੀਨ ਹੈ, ਇਹ ਵਾਇਦ ਵਸਲ ਹੈ ਤੇਲ ਦਾ ਰਜਰਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰਨੇ ਕਾਟਨ ਵੀ ਅਸੀਂ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰਨੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਫੋਰਨ ਅਰਨਿੰਗ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਆਮਦਨੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਦਾ ਤਿਲ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤਿਲ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੇ ਖੁਦ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਰਨੇ ਔਰ ਇਹਦਾ ਆਇਲ ਵੀ ਅਸੀਂ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰਨੇ ਔਰ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਇਹਦੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਫਲਰਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਅੱਗੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਮਾਰਕੀਟ ਚ ਵੇਖੋ ਤੇ ਇਹ 6-7 ਹਜ਼ਾਰ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਇਹਦਾ ਰੇਟ ਨਹੀਂ ਹੈ।
अहमियत इनकी काफ़ी है। तीन किस्म दी वैरायटियां इत्थे चल रहीयां ने, कुछ शाखदार ने और कुछ सिंगल स्टिक ने। सिंगल स्टिक दे हवाले नाल कन्फ्यूजन पाई जांदी है, हर बंदा कहंदा जी तिली लानी है, तिल नहीं लाना। मैं तिली लावांगा जी, मैं तिल नहीं लाना। हकीकत इहदे च की है, तिली नाम दी कोई चीज नहीं है, ये तिल ही है। ना तिल दे विच कोई हाइब्रिड है, पाकिस्तान दे विच हले तक ना तिल दे वाले नाल कोई हाइब्रिड मौजूद नहीं है, और ना तिली जिस तरह से नाम रखा है वो मौजूद है। ये बेसिकली तिल ही है। इहनूं तिली क्यों कहना शुरू करता सी? एक है सिंगल स्टिक, और जदों 25-30 दिनां दी 35 दिन दी फसल हो जाती है, उदों तो यह फुल लैना शुरू कर देती है, और फुल भी बड़े थलू शुरू कर दी है, मुड़ के करीब 1 फुट के फासले तो इन्हें तिल फुल लैना शुरू कर देने, और नाल नाल वो डोडियां बनांदी भी जा रही हो। थोड़ा जा साइज दे विच भी इहदा जिहड़ा तिल दा है वो थोड़ा जा छोटा है। इहना खसूसियात दी वजह तों कहना शुरू करता सी तिली, हालांकि है इह तेली। दूसरी है TS5, ये है शाखदार वैरायटी। इहदे विच पहले शाखा बनाएगी, अपना बूटा मुकम्मल करेगी, और 45-50 दिन जदों फसल होएगी फिर जाके फुल लैना शुरू करेगी। फिर एक नवी वैरायटी है तिल 18 है, और अगला जिहड़ा सिनेरियो आ रहा है वो सारा तिल दे वाले नाल करांगे। गल करा ते अयूब साहब चला दा भी जिहड़ा फोकस है मेन, वो सिंगल स्टिक वैरायटियां रहे उहनां ते फोकस कर रहे ने, और सिंगल स्टिक वैरायटियां ही बनाणगे। और 1-2 साल दे विच एक नवी वैरायटी भी आ रही है जिहदा पोटेंशियल TH06 जिहड़ी सिंगल स्टिक मैं दसी है उहदे नाल भी ज्यादा होएगा। करना की है कि मई तक कोशिश करो कि जिन्ने रकबे ते पानी दी सूरतां नूं वेखदे होया अपनी काटन काश करो। काटन दे वाले नाल गल दीफला साहब करनगे, लेकिन मैं थोड़ी जी गल करदा जावां। अगर असीं बाहरों 1000 रुपया कमा रहे हैं, तो उहदे विचों 600 रुपया कपाह या कपाह दे नाल मुनसलिक चीज़ां दी वजह तों कमा रहे हैं, इस वास्ते वो काफ़ी ज़्यादा अहमियत की हामिल है, उन्होंने सानू काश करना चाहिए। उस तो बाद जो रकबा सा बच जाए, ऐसा रकबा जिंदे 24 घंटिया तो ज़्यादा देर पानी खड़ा ना खड़ा ना जो रकबा है वो तिलों की काश वास्ते मौजूद है। इन रेतला भी आ जाता है, रेतला मैरा भी आ जाता है, जरखेज भी आ जाता है, हर तरह का रकबा आ जाता है। सिर्फ इन बचाना है तो सेम ज़्यादा कलर वाले रकबे को बचाने, और ऐसी जगह से नहीं काश करना जिते पानी के सामने तुम्हें क्या 24 घंटे तो ज्यादा खड़ा हो जाए। जो पानी ज्यादा देर खड़ा हो जाता है इन्हें पौधे मुरझाना शुरू हो जाते हैं और ये मर जाते हैं। बीज इहदा की है कि तुम अगर सही तरीके काश करो तो 1 किलो तो लैके 1.5 किलो तक बीज इहदा काफ़ी है, लेकिन असी रिकमेंड करना है कि तुम 2 किलो बीज इस्तेमाल करो ताकि बाद विच असी छतराई करके पौधे की तादाद कम ज्यादा अपने साबित कर सकते। तरीका काश्त का है, 3 तरीके नाल काश्त किया जा सकता है। पहला है छटा देना, 5-4 किलो रेत लो, उन्दे च 2 किलो बीज मिक्स करो, मिक्स करने तो बाद इन्हों छट्टा दे दो। छट्टे दे वाले ना रसूल हमेशा याद रखो, किसी भी चीज़ का छट्टा तुसी दे रहे हो ते उन्हों दोहरा देना ताकि साडा बीज और जो खाद है जो चीज़ छट्टा कर रहे हैं वो प्रॉपर प्लेसमेंट हो जाए और प्रॉपर चली जाए। दूसरा तरीका इंदा है ड्रिल। ड्रिल इंदी अपनी भी आंदी है जिहड़ी सिर्फ स्पेशल इन्हां वास्ते बनी हुई है, आयल सीड वास्ते, वो भी तुसी ले सकते हो। अगर ज्यादा रकबे ते काश करना है तो ड्रिल सही है, अगर थोड़े रकबे ते तुसी काश कर रहे हो ते कणक वाली जिहड़ी ड्रिल है ओनू तुसी चेंज कर सकते हो। उहदा थोड़ा जिहा तरीका सुन लो कि सुराख उहदे 0 ते कर देने जिथों बीज आ रहा है, जिहनूं कहिंदे आ असीं ड्रिल बन्नण दा तरीका, जिहड़ा उह सुराख असीं 0 ते कर देने ने। एक सुराख खुल्ला रखना है, एक बंद रखना है। 10-12 किलो मोटी रेत लैनी है, वह टापे दे विच पा देनी है, उहदे विच बीज मिक्स करना है, 1-2 बंदे उहदे उत्ते पा देने जिहड़े उहनूं मुसलसल मिक्स करदे रहे, और पोरा ते नज़र रखनी है कि वो सही चल रहे हैं या बंद तो नहीं हो गए। इस तरीके नाल मैं सरसों इत्थे खुद काश करवाई सी, बहुत अच्छा उहदा उगाओ होया सी और बहुत अच्छी पैदावार आई सी। इस तरीके नाल तुसी ड्रिल कर सकते हो, सिंगल 4 दे नाल सिंगल रो ड्रिल मुख्तलिफ जगह तो मिल रही है, वो आ गई ने, वो भी तुसी काश कर सकते हो। चाइना दी ने, वो डब्बियां बनी हुई ने, उहदे विच केस्टा ने मुख्तलिफ चेंज कर सकते हो, जिन्ने बीज तुसी चाहुंदे हो उन्ने बीज वो काश्त करेगी, लेकिन वो है 6 इंच तो लैके तकरीबन 9 इंच के फासले तक तुहाडा पौधा काश्त करेगी।
उस तो बाद एक तरीका ऐसा है, कोई ऐसी जमीन आ गई थोड़ी जी पक्के वाट की जमीन है जिथे तुहानू खतरा है कि पानी खड़ा होता है, उस जगह ते एक और तरीका अपनाया जा सकता है कि जमीन असी तैयार करनी है हल्के वत्तर च ले आनी है, उस तो बाद असी उहदे विच खाद बीज का छट्टा देण तो बाद कमांड वाले रेजर नाल खेलियां काट देनी, कमांड वाले रेजर नाल खेलियां काट देनियां और रेजर दे पिछे एक छोटा बाला बन देना, बड़ा सुहागा नहीं बनना, सिर्फ वो बाला नु मां बनना ताकि वो जिहड़ी रिज बन रही है उल्टी वो चुंझ जिहड़ी बन रही है उस चुंझ नु वो तोड़दा जाए, उस तो बाद फिर दोबारा एक बार पानी ला देना है। ये तरीका उन जगह पे सही है जिथे सेम थोड़ी जी मौजूद है या पानी ज्यादा देर खड़ा हो जगह पे, इस तरीके नाल तुसीं काश कर सकते हो। खाद दे वाले नाल मैं गल करा ते खाद दे वाले नाल एक बोरी डीएपी अद्धी बोरी तो लैके एक बोरी तक पोटाश एसओपी और अद्धी अद्धी बोरी करके दो दफा तुसीं इहनूं यूरिया देना है और ये उनकी खुराक है। जिस तरह से कहने हैं कि तेल हो गई, सरसों हो गई या इस तरह की चीजें ना, जेड़ा बेकार टुकड़ा है जिसमें कोई और चीज नहीं हो सकती उस जमीन च पा दियो, इस थोड़ा जिहा बदलो बदलो इनू खाद खुराक देवांगे अच्छी जमीन च लावांगे तो पैदावार भी ये अच्छी देगा। पैदावार के हवाले नाल अगर गल करिए 6-6.5 मण तो लैके 25-26 मण तक इनकी पैदावार आई हुई है और लोग लै रहे ने और आपां लै सकने आ थोड़ी जी इनकी केयर करनी है। सब तो अच्छा तरीका जो मैं काश तक तुम्हें दसिया है वो ड्रिल ही है ताकि उन्हें असं जड़ी बूटियों का खात्मा भी आसानी कर सकते हैं, सानू छिदराई करनी पैंदी असं छिदराई भी कर सकते हैं। शाखदार वरायटियां का पौधे तो पौधे का फासला तुसीं रखना है 9 इंच तक और जिहड़ी सिंगल स्टिक है TH06 है ये 4 इंच तो लैके 6 इंच के फासले से पौधे लावांगे अच्छी सानू पैदावार आएगी। 2-3 बीमारियां ने मेन इन्हें आंदियां ने, एक कलर आर्ट है, एक जड़ ते तरे दा गलाओ है और एक है बटूर बन, जिहड़ा गलाओ ती ओ दो जने मैं दसियां ने तने दा ते जड़ दा गलाओ जिहड़ा है उहनां दा आसान जिहा हल है, अगर 2.5 किलो बीज तुसीं दवाई ला दिओ थायफिनेट मिथाइल ये दोनों तीनों बीमारियां नहीं आनगियां। जिहड़ी है बटूर वाली उहदा मसला यह है कि वह फैलती है वायरस है और वायरस फैलती है रस चूसण वाले कीड़िया नाल और अगर फसल नूं तुसीं देख रहे हो फसल दे विच रस चूसण वाले कीड़िया नूं वध ते वध कंट्रोल कर रहे हैं तो कोई मसला ही नहीं होगा कि तुहाडे वो ये बटूर वाला मसला आवे। अगर फिर भी आया है तो इनकी मैनेजमेंट यह है कि जिहड़ा बटूर वाला पौधा है उहनूं खेत चों फाड़ो उखाड़ के दूर जाके जमीन दे विच गहरा दफन कर दो और अगली दफा जिस जगह से बटूर आया है उस जमीन विच भी तिल ना लाओ और वो वैरायटी भी काश्त ना करो। इस तरह करके असीं इहनूं चेंज कर सकते हैं और बटूर वाले मसले तो असीं हल कर सकते हैं। दूसरा जड़ तने वाला जो गलाओ है वो तुम्हें मैं दसिया दवाई अगर ला के काश करांगे तो मसला नहीं आएगा, अगर फिर भी आता है तो इसे थायफिनेट मिथाइल का या मेटलएक्सल मैनकोजेम का अगर स्प्रे कर देंगे तो ये भी कंट्रोल हो जाता है। बाकी कीड़े मकौड़े की गल आ गई कि कीड़े मकौड़े जिन्ने कपाह के कीड़े ने तकरीबन सारे ही इधर हमला करते हैं, लश्करी सुंडी आती है वैसे सब तुम्हें पता है ल्यूफ्रान बहुत अच्छा प्रोडक्ट है असं 50 ml एक टैंकी कर देंगे तो ल्यूफ्रान वाला मामला भी लश्करी सुंडी भी खत्म हो जाएगी। अगर तुम कोराजिन के नाम तो दवाई मौजूद देख लो निट्रा नीली प्रो वो अगर 50 ml फी एकड़ के हिसाब से स्प्रे कर दोगे वो काफ़ी सारिया चीज़ों को कवर करता है, तकरीबन सारिया सुंडिया भी कवर कर रहा होगा, उन्हें मीरड बाग आती है उन्होंने भी कंट्रोल करता है, कैप्सूल कैप्सूल बोरर आंदा है उस भी कंट्रोल कर रहा होंगे, लश्करी सुंडी भी करता है, अगर थ्रिप्स का मसला आए तो उन्होंने भी क्लोनिट्रा नीली प्रोल जोड़ा है उन्होंने कंट्रोल करता है। इस तरह करके असं कवर कर सकते हैं। सफेद मक्खी वास्ते पेरीप्रोक्सीफेन बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, तुम इन इस्तेमाल कर सकते हो, इन्दे नाल इन्दा रिजल्ट मिल जाता है। ये चंद एक तिल के वाले नाल गल्लां सी, तिल का तेल तुम घर दे विच काबले इस्तेमाल बनाना है ये गल करके ते मैं जल्द जावांगा। जिस तरह असं आम सरसों का तेल फुल तो कटवाने इस तरह लैके आना है 5 लीटर का 100 ग्राम थोड़ी मर्जी जो चीज फुलर आर्ट होंगी वह पा सकते हो, काचनी पाना चाहो वह पा सकते हो, घर च आटा मौजूद है तो आटे का वो पेड़ा पा सकते हो। अच्छा कुछ लोग इन लहसन भी शामिल करते हैं, लहसन पा के लहसन का टेस्ट भी एड हो जाए वो पा के इन गर्म करना है, इन्ना गर्म करना है कि उबाला ना हो
उस तो बाद उतार के नितारना है, पर मोटा कपड़ा फिल्टर कला बाजार च मिल जाता है, उनकी वो बना के थैली उस दे विच दो तो तीन दफा नितार लेना है, तो कुकिंग ऑयल घर का तैयार हो गया। इस तरीके इस्तेमाल करना है, तेल के तेल के हवाले फिर एक गल करा बहुत अच्छे फायदे और बहुत जबरदस्त चीज है, इन इस्तेमाल कर सकते हो। इन हवाले कोई गल बात हो मैं हाजिर हाँ, कोई सवाल हो बस शुक्रिया।